फाइनेंस बिल 2025-26 ने इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस के सेकंड स्केड्यूल में एक और तमीम की है जिसका असर जो है हमारे टीचर हजरा और रिसर्चर्स के ऊपर आया तमाम टीचर हजरा को और को, उनके ऑनर में उनके आप कहने एजाज में सिर्फ इतना करता था कि जो टैक्स लाइबिलिटी उनकी बनती थी उसको ऊपर वो एक छूट उनको देता था कि आपने टोटल टैक्स जमा नहीं करवाना आपने कुछ टैक्स उसमें से माइनस करना और बकाया जमा करवाना अब ये छूट मिलती क्यों थी उसकी वजह सिर्फ इतनी थी कि टीचर हजरात क्योंकि कौम की तरक्की में उनका एक बहुत अहम रोल होता है उनको

उसका टैक्स बनेगा वो फोर्टी परसेंट हिसाब से आठ हजार वो टैक्स पे नहीं करेगा उसको छूट है बारह हजार पे किया करेगा उसके बाद मजीद मामला थोड़े चेंज हुए फिर रिबेट चलेगी ट्वेंटी के ऊपर ये इस साल से दो हजार पच्चीस का जो क्लोजिंग है उस तक अब रिबेट में ट्वेंटी थी ने अब जिनकी बारह लाख सैलरी है वो अगर उनके ऊपर टैक्स बनता है बीस हजार पांच हजार पे नहीं करना सिर्फ पंद्रह हजार रुपए पे करना है रिबेट बरत कम होती होती अब ये जो मामला थे फाइनेंस बिल में अगर देखें तो फाइनेंस बिल में मामला आके चले

उन्हें कोई भी टैक्स देने की जरूरत नहीं है जिनकी छः लाख से बारह लाख के दरमियान है उनको वन परसेंट लगेगा अब बारह लाख तक मेजोरिटी तक टीचर्स रात जो है हमारे वो तकरीबन बारह लाख की रेंज में आते हैं यानी कि एक लाख पर मंथ तो उनका जो टैक्स पूरे साल का होगा सिर्फ छः हज़ार होगा अगर ये रिबेट रबे, बरकरार रहती है ट्वेंटी फाइव परसेंट की तो उनको एक हज़ार पाँच सौ की छूट होनी थी चार हजार पाँच सौ उन्होंने जमा करवाना था लेकिन अब ने नहीं समझा कि उनको एक हज़ार पाँच सौ की भी छूट दी जाए तो इसलिए टोटल का टोटल छः हज़ार ही अब आपका जमा हुआ करेगा साल का अब इसको जो आप कह लें कि अकाउंट ऑफिस या जो दूसरे डिपार्टमेंट जो विद होल्डिंग एजेंट्स हैं जिन्होंने टैक्स आपका काटना है आप सरकारी मुलाजमे की मद में अकाउंट ऑफिस है वो छः हजार को क्या करता है बारह रुपये तकसीम करेगा और पाँच सौ पर मंथ आपका टैक्स डिडक्ट किया करेगा आपकी सैलरी स्लिप में से आपकी जो सैलरी स्लिप होगी जुलाई से ऑनवर्ड जुलाई दो हज़ार पच्चीस से लेके जून दो हज़ार छब्बीस तक हर महीने आपका पाँच सौ रुपया माइनस हुआ करेगा जिनकी सैलरी बारह लाख ,00 की है यानी एक लाख एक महीने का जो कमा रहे हैं अब जिसकी कम होगीबा तो उसका उसी हिसाब से कम टैक्स कटेगा जिसकी ज्यादा होगी उसका अगला स्लैब पड़ा हुआ है बारह लाख ,00 से लेकर बाईस लाख के दरमियान जो फॉल करेंगे उनको छह हजार पिछले स्लैब का और ग्यारह परसेंट इस स्लैब का लगेगा यानी बारह लाख से बाईस लाख के दरमियान जितनी सैलरी होगी उसका ग्यारह परसेंट लगेगा इसी तरह वो सैलरी हजरा जिनकी सैलरी बाईस से बत्तीस लाख के दरमियान है उनको पिछले तमाम स्लैब का एक लाख सोलह हज़ार प्लस तेईस परसेंट इस स्लैब का लगेगा इसी तरह बत्तीस से इकतालीस वाले जो है उनमें तीन लाख चालीस हजार पिछले तमाम स्लैब्स का और तीस परसेंट इस स्लैब का लगेगा और फिर जो आखिरी स्लैब हमारा नंबर पे आता है वो फोर्टी वन लाख का वो हजार जो फोर्टी वन लाख से ऊपर की सैलरी ले रहे हैं उन्हें पिछले तमाम स्लैब्स का छह लाख सोलह हजार और इस स्लैब का जितना भी ऊपर इससे होगा उसका थर्टी फाइव परसेंट टेक्स चार्ज होगा ये स्लैब राइट जो एर ने अमेंडमेंट दिए हैं फाइनेंस बिल दो हजार पच्चीस छब्बीस में उसके मुताबिक अब जो अगला साल होगा जुलाई से जून वाला उसमें ये स्लैब के मुताबिक टैक्सेस इकट्ठा करेंगे ये सिर्फ सैलरी के स्लैब है इसमें बिज़नेस इंडिविजुअल शामिल नहीं है जो स्लैब ए के ऊपर एसोसिएशन ऑफ पर्सनों के ऊपर लगते हैं या बिजनेस इंडिविजुअल के ऊपर लगते हैं वो स्लैब ज़रा थोड़े से डिफरेंट है वो फिर किसी में वीडियो में इंशाल्लाह शेयर करूंगा अभी ये वीडियो बानी सैलरी पर्सन के हिसाब से रही थी तो इनके स्लैब रेट मैंने आपके सामने रख दिए थैंक यू सो मच